ट्विटर कार्ड या ट्विटर टैग्स यह ओपन ग्राफ और जो मेटे टैग्स हैं उनकी तरह ट्विटर ने अपना इस किस्टम लाउंच किया है ट्विटर पर जब भी आपको लिंक शेयर करें तो आपको इस तरह से उसका एक इमेज उसका एक टाइटल और उसकी बाकी डीटेल्स भी नजर आती है अब ट्विटर ने यह डीटेल्स पिक करनी होती हैं वेबसेट के उपर और अगर आप ट्विटर गार नहीं डालेंगे तो प्राब्लम ट्विटर के लिए यह है कि उसको वो चीज़ें मिलेंगी नहीं तो लोग क्या करते हैं ट्विटर ने बिसीकरी सिस्टम लाउंच किया और लोगों को सहुलत दी कि आप अपनी वेबसेट जब लाउंच करें और आप चाहते हैं कि एक सर्टेन इमज ट्विटर के उपर जाए और जो कि अगर आपके पांच जस पचास इमेजिस आपके एक एकी वेबसेट के ऊपर आपर हैं तो कौन सा इमेज ट्विटर के ऊपर जाना चाहिए обगाफ में यही प्राप्लम था वही प्राप्लम ट्विटर में भी ट्विटर वालनों को नजदराया उनना ने कहा औए इसको हम ट्विटर कार्ड के धृडियू करेंगे ट्विटर टाइटल लिख सकते हैं, डिफरन डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं और उसको Twitter specific चीज़ें बता सकते हैं कोई एक ऐसा image जो आप सिर्फ Twitter पर दिखाना चाते हैं आप वो image भी यहाँ पर add कर सकते हैं यह बाकी website से हट के होगा और यह सिर्फ Twitter पर ही नजर आएगा और जब भी इसको कोई शेयर करेगा तो यह भी एक advanced tactic है जिसमें आप adopt करके अपनी user experience को बेतर कर सकते हैं अगर आपने WordPress यूज़ किया है तो WordPress के ओपर आप यूज़ का plugin यूज़ करके जहां Facebook के आप Open Graph टैग्स डाल रहे हैं वहें पर आप Twitter के card के भी टैग्स डाल सकते हैं यहां पर आप उसका title उसकी description और अगर आपने image डिफरेंट देना है तो यहां पर आप एक separate image specifically Twitter के लिए upload कर सकते हैं जब भी आपको यह link Twitter पर share होगा तो आपको वही image, वही title और वही description नज़र आएगी जो आपने यहां पर publish की होगी अगर आप regular website यूज़ कर रहे हैं जिसमें CMS नहीं है, WordPress नहीं है और उसका कोई plugin नहीं है तो आपको यह manually लिखना पड़ेगा और इसके लिए जैसे आप बाकी titles लिखते हैं, meta titles वगारा उसी तरह से आप अपन graph या Twitter cards भी लिखेंगे